जय श्री राम। एक तालाब के किनारे 3 बहनें रहती थीं। इस पर कहानी आधारित है। कहानी सुनिए ज़रूर, कहानी इंटरेस्टिंग है। एक समय की बात है, एक गांव के पास एक बहुत ही सुंदर तालाब था। उस तालाब के किनारे 3 बहनें रहती थीं, सरिता, कविता और अनीता। तीनों बहनों का स्वभाव बिल्कुल अलग था। सरिता सबसे बड़ी, बहुत मेहनती और जिम्मेदारी थी। वह सुबह सबसे पहले उठकर घर के सारे काम निपटाती थी और बाकी बहनों का भी ध्यान रखती थी। वह हमेशा यही सोचती थी कि परिवार की भलाई कैसे हो। कविता बीच वाली बहुत ही चंचल और कलात्मक थी। उसे प्रकृति से बहुत प्यार था। वह घंटों तालाब के किनारे बैठकर चिड़ियों की आवाज़ सुनती, फूलों को निहारती और अपने मन की बातें कहानियों में खिलाती थी। वह अक्सर कहती थी कि जीवन में खूबसूरती और खुशी सबसे ज़रूरी है। सबसे छोटी अनीता बहुत ही शांत और बुद्धिमान थी। वह ज़्यादा बोलती नहीं थी, लेकिन सब कुछ ध्यान से देखती और समझती थी। जब भी कोई मुश्किल आती, वह अपनी बुद्धिमानी से उसका हल निकालती। उसकी राय हमेशा सही होती थी। एक गांव में भयंकर सूखा पड़ा। तालाब का पानी सूखने लगा और लोगों को पानी पीना भी नहीं मिल रहा था। सब परेशान थे। सरिता ने तुरंत काम करना शुरू किया। वह गांव के लोगों के साथ मिलकर तालाब को गहरा खोदने लगी ताकि पानी फिर से जमा हो सके। वह जानती थी कि मेहनत ही इस समस्या का हल है। कविता ने इस सुंदर मुश्किल घड़ी में भी अपना कलात्मक स्वभाव नहीं छोड़ा। उसने गांव वालों को हिम्मत दी। उसने सुंदर कहानियाँ और गीत गाकर लोगों का मनोबल बढ़ाया और उन्हें आशा दी कि यह बुरा समय जल्द ही बीत जाएगा। अनीता ने चुपचाप यह योजना बनाई। उसने देखा कि तालाब के पास एक पुरानी नहर है जो गांव के पास से गुजरती है। उसने अपनी बुद्धिमानी से पता लगाया कि अगर नहर को साफ किया जाए तो उसमें जमा पानी तालाब तक पहुंचा जा सकता है। उसने अपनी बहनों और गांव वालों को अपनी योजना बताई। तीनों बहनों की कोशिश रंग लाई। सरिता की मेहनत, कविता की हिम्मत और अनीता की बुद्धिमानी से गांव वालों ने मिलकर नहर को साफ किया और देखते ही देखते तालाब फिर से पानी से भर गया। इस घटना के बाद तीनों बहनों को तालाब की रक्षक कहा जाने लगा। गांव वालों ने समझा कि जीवन में सफलता पाने के लिए सिर्फ मेहनत ही नहीं, बल्कि कलात्मक और बुद्धिमानी भी उतनी ही जरूरी है। संसार के सभी व्यक्ति इस कहानी को पढ़कर सीख जरूर लें। जय श्री हनुमान लाला जी की जय हो।